So guys, let's start with a new topic within the order 32, and this topic in itself, that is rule 8 to 11. What rule 8 to 11? This topic is again very, very important for your mains as well as for your prelims exam. Very, very important for you. Okay, so 8 to 11, you cannot afford to, you know, to forget these rules. 8, 9, 10 and 11. These three rules are very, very important for your prelims as well as for your mains. So we have completed so far rule 1 to 7, 5, 6, 7 hum log kar chuke hain, 1 to 4 hum log kar chuke hain, and now this is again segment within this. You can say this is the chapter within the chapter, chapter within the chapter, that is order 32 within that portion 8 to 11. So please, again, for that purpose, what is telling you, what is the topic of this? This is what? This is retirement, removal, death of the guardian or next friend. Both guardian ka bhi as well as next friend ka bhi, in dono ka hi. And again, these are what? Rules. Galat likha hua hai. Rules. Rules 8 to 11. These are rules to 11. Yahan se aapko karna hai retirement, removal and death. And this can be the first question in your prelims. What can be the question? That which rules deals, which rules deal with the retirement, removal or death of the next guardian or next friend or guardian. And this is the combination of group of the rules 8 to 11. Dekhi, specific rule bhi yaad karna padta hai aapko, aur aapko ye bhi yaad karna padega ki ye group kaun sa hai. 8 to 11 aise karke bhi aa jata hai kai baar exam mein, to dhyan kar lenge aap log. Ab aage badhte hain. Now we will have to move to this बेरेक लैंग्वेज ऑफ द रूल 8 के कहता क्या है. एंड फॉर दैट पर्पज आई थिंक यू शुड गो टू द स्लाइड. तो आप प्लीज स्लाइड पर ध्यान दीजिए, उसको पढ़िए मेरे साथ जैसे मैं पढ़ता हूँ, और जहाँ जहाँ आप, मैंने हाईलाइट किया हुआ है इसको, वैसे वैसे इसको आप लोग हाईलाइट भी करेंगे. अपने बेरेक में उन पॉइंट्स को आप लोगों को हाईलाइट कर लेना चाहिए जो कि मैंने आपको शो कर रखा, हाईलाइट किया हुआ है इसमें. तो प्लीज़ कम टू दिस नाउ, यू सी दिस, दिस इज वॉट यू प्लीज सी दिस. What is this? Rule 8. This is rule 8. Retirement of whom? Retirement of next friend. Don't forget this. This is rule 8, is dealing with the retirement of next friend. And please move forward now. Unless otherwise ordered by the court. Unless otherwise, this line is very important. Unless otherwise ordered by the court, a next friend shall not retire. Next friend shall not retire. It means what? जब तक कि अन्यथा न्यायालय के द्वारा आदेशित ना किया जाए. जब तक कि न्यायालय के द्वारा अन्यथा आदेशित ना किया जाए. Unless otherwise ordered by the court, एक next friend shall not retire. एक वाद मित्र को retire नहीं होना चाहिए. वो नहीं होगा. कब तक नहीं होगा? Without first procuring a fit person to be put in his place and giving security for the cost already incurred. Now see, now it means what? Aapne padh liya isko? So please see this, giving security and without first procuring a fit person to be put in his place. Now you try to see this. Dekhiye, isko hum log ek udharan ki taraf samajhte hain. Please try to understand this. सपोज कीजिए, आप प्लीज स्लाइड देखिए इसको समझने के लिए. मैंने कुछ कोशिश की आपके लिए उदाहरण बनाने की. ए प्लीज सी द स्लाइड दिस. सपोज दिस इज द माइनर प्लेंटिफ, गॉट इट? माइनर प्लेंटिफ है एंड ही इज बीइंग रिप्रेजेंटेड बाय द नेक्स्ट फ्रेंड एंड हिज नेम इज नेक्स्ट फ्रेंड एन एफ. दिस केस इज वर्सेस थ्री डिफेंडेंट्स D1, D2 एंड D3. दीज आर थ्री डिफेंडेंट्स D1, D2 एंड D3. तो minor versus D1, D2, D3. This is the case, and minor is being represented by the next friend. Now in this case, suppose if next friend is connected to D3, it is so connected with the D3. This is what? Defendant number 3. So next friend is connected with D3. And secondly, kya hai? And interest of the minor. Interest of the minor are एडवर्स टू D3. मीन्स D3 के साथ कनेक्शन में जो उसके एडवर्स हैं, इंटरेस्ट हैं, मेनली क्लैश हो रहे हैं माइनर के D3 के साथ.
तो एंड नाउ डी थ्री के साथ ही आपका नेक्स्ट फ्रेंड का कनेक्शन है, तो ऐसी स्थिति को डील करने के लिए है ये वाली क्लॉज कि इफ ही इज सो कनेक्टेड विद द डिफेंडेंट हुज इंटरेस्ट इज एडवर्स टू दैट ऑफ द माइनर, ठीक है, एज टू मेक इट अनलाइकली दैट माइनर्स इंटरेस्ट विल बी प्रॉपरली प्रोटेक्टेड बाय हिम. तो दिस इज दी, आई होप कि आप समझ में आया होगा ये. एंड नाउ प्लीज ट्राई टू अगेन, मैं आपको और तरीके से समझाता हूँ इस बात को, मेरी तरफ देखिए आप लोग, जरा इसको समझिए क्या कह रहा हूँ मैं आपको, कि आई एम योर नेक्स्ट फ्रेंड, यू आर ए माइनर प्लेंटिफ एंड आई एम ए कंटेस्टिंग ए केस अगेंस्ट द थ्री डिफेंडेंट्स डी वन डी टू डी थ्री. तो जो माइनर है, दैट माइनर इज फाइटिंग, माइनर इस वाले केस में जो डी थ्री इज द मेन डिफेंडेंट, डिफेंडेंट डी थ्री इज द मेन डिफेंडेंट, डी वन एंड डी टू आर ओनली परफॉर्मर डिफेंडेंट्स. कैसे, ऐसे समझिए, आप हैं पोते, सही है, क्या हैं आप, यू आर द ग्रैंड सन ऑफ द डी वन एंड डी टू, डी वन एंड टू, ऐसे समझिए, एक दादाजी, दादाजी और दादी जी ने आपके फेवर में एक विल कर दी, आपको एक वसीयत लिख दी आपके फेवर में कि मेरी ये प्रॉपर्टी है, ये मेरे पोते को दी जाएगी, सारे संपूर्ण प्रॉपर्टी दी जाएगी. आपके ताऊजी को ये बात पसंद नहीं आ रही है, विल छोड़िए, वो गिफ्ट मान लीजिए, आपके दादाजी ने आपको आपके नाम पर संपूर्ण संपत्ति कर दी, दादाजी ने भी और दादी जी ने भी, सही है. तो जो आपके ताऊजी हैं उनको ये बात पसंद नहीं आ रही कि मेरा हिस्सा क्यों चला गया मेरे भतीजे के पास, यू आर दी माइनर, सही है. अब उन्होंने उस प्रॉपर्टी को पर कब्जा कर लिया आपके ताऊजी ने, अब आप क्या करेंगे, यू विल हैव टू फाइट ए केस, बिकॉज यू आर माइनर, यू विल हैव टू अपॉइंट ए नेक्स्ट फ्रेंड. तो आपने मुझे नेक्स्ट फ्रेंड अपॉइंट कर लिया, सही है. तो नाउ आई एम ए नेक्स्ट फ्रेंड फॉर यू, आई एम ब्रिंगिंग ए सूट अगेंस्ट योर अंकल दैट इज डी थ्री, बट इन दिस केस डी वन एंड डी टू आर ऑल्सो डिफेंडेंट, उनको आपने बनाया परफॉर्मर डिफेंडेंट. परफॉर्मर डिफेंडेंट का मतलब होता है कि जिनके खिलाफ आपको रिलीफ नहीं चाहिए, उनको केवल क्लैरिटी के लिए और प्रॉपर डिस्पोजल ऑफ द केस के लिए आपने उनको डिफेंडेंट बनाया है. तो इन दिस केस आपके जो इंटरेस्ट हैं वो किससे क्लैश हो रहे हैं, डी थ्री से हो रहे हैं आपके क्लैश. डी थ्री कौन है, आपके अंकल हैं. क्यों है, क्योंकि या तो प्रॉपर्टी अंकल को जाएगी या प्रॉपर्टी आपको जाएगी, आपके इंटरेस्ट और डी थ्री के इंटरेस्ट डायरेक्टली क्लैश हो रहे हैं. पास में आ गई, डी वन एंड डी टू आर ओनली द परफॉर्मर डिफेंडेंट इन दिस केस. परफॉर्मर डिफेंडेंट है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको डी वन और डी टू के विरुद्ध कोई भी रिलीफ नहीं चाहिए, आपको उनसे कोई शिकायत नहीं है, उनको आपसे कोई शिकायत नहीं है. लड़ाई किसकी है, डी थ्री के साथ में है, एक ही डिफेंडेंट है जिसके इंटरेस्ट आपसे एडवर्स जाते हैं. पास में आ गई, नाउ यू हैव अपॉइंटेड मी नेक्स्ट फ्रेंड, आई एम योर नेक्स्ट फ्रेंड, बट आई एम सो कनेक्टेड विद द डी थ्री, आई एम द सन ऑफ डी थ्री, मैं एज ए नेक्स्ट फ्रेंड डी थ्री से इस प्रकार से कनेक्टेड हूं, आई एम सो कनेक्टेड विद देम, भले ही मेरी उनसे लड़ाई चल रही हो, उन्होंने मुझे घर से निकाल रखा हो, बट आई एम कनेक्टेड विद हिम, सही है. तो सो कनेक्टेड कैसे, इस तरीके से, so connected that whose interest is so connected it is unlikely that minor's interest will be properly protected by him. इतने इस तरीके का कनेक्शन है मेरा, ये लगभग अनलाइकली है, ऐसा होना संभव नहीं है कि माइनर के जो हित हैं वो प्रॉपरली प्रोटेक्ट हो पाएंगे, भले ही मेरी उनसे दुश्मनी चल रही हो मेरे फादर से, लेकिन ऐसे केस में ऐसा लगेगा कि मैं उनके हितों का, माइनर का जिसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, उसके हितों का ध्यान नहीं रख पाऊंगा. तो पूरी की पूरी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है, सही है. अब एक बार पढ़ लीजिए, ही इज सो कनेक्टेड विद द डिफेंडेंट हुज इंटरेस्ट इज एडवर्स टू दैट ऑफ द माइनर एज टू मेक इट अनलाइकली दैट माइनर्स इंटरेस्ट विल बी प्रॉपरली प्रोटेक्टेड बाय हिम. तो दिस इज द सेकेंड ग्राउंड फॉर द रिमूवल. आई होप आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं मेरा, तो वीडियो में आप ऐसा कर सकते हैं, पॉज करके एक बार रिवाइंड करके देख लीजिएगा इसको, आप ये आपको समझ में आ जाएगा. मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया, मैंने आपको स्लाइड पे भी दिखाया, तो इसी को रिवाइंड करके देख लीजिएगा आप ये. नाउ कम टू द नेक्स्ट, जो थी हमारे पास ये नेक्स्ट डाउन, क्या थी ये,
दिस इज ही डज नॉट डू हिज ड्यूटी। एक थर्ड पॉइंट, ही डज नॉट डू हिज ड्यूटी, इसमें कुछ समझाने वाली बात ही नहीं है। जो आपका कर्तव्य था, एवरी एप्लीकेशन शुड हैव बीन मूव्ड बाय यू, आपको प्रॉपरली वॉच करना चाहिए था उसके केस के। एंड इफ यू आर नॉट डूइंग योर ड्यूटी एज एन एक्सटेंटिव, यू कैन बी रिमूव्ड। एंड नंबर फोर्थ, ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द सूट सीजेस टू रिजाइड विद इन इंडिया। पेंडेंसी ऑफ द सूट, आप कहाँ चले गए, विदेश चले गए रहने के लिए। सीजेस टू रिजाइड विद इन इंडिया, भारत में रहना आपने छोड़ दिया। तो वही बात है, यू कैन नॉट प्रॉपरली टेक केयर ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द माइनर। एंड मैंने पहले ही बताया था क्या हुआ था कि दिस कोर्ट, द इन्फेंट बिकम्स वार्ड ऑफ द कोर्ट। इट इज द राइट एज वेल एज द ड्यूटी ऑफ द कोर्ट टू टेक केयर द इंटरेस्ट ऑफ द माइनर। माइनर के इंटरेस्ट को ध्यान रखने की जो ड्यूटी है वो किसकी है, कोर्ट की है। तो इफ ही सीजेस टू रिजाइड विद इन इंडिया, नेचुरली ही शुड बी रिमूव्ड। एंड दिस इज व्हाट अ जनरल क्लॉज फॉर एनी अदर सफिशियंट क्लॉज, जिसे हम ये कह सकते हैं। दिस इज द रेजिडुअल क्लॉज, ये भी कह सकते हैं। मीन्स जब इन चार में नहीं आएगा मैटर, देन दिस इज ए ओपन ग्राउंड। एनी अदर सफिशियंट कॉज, यू कैन नॉट लिस्ट 1, 2, 3 इफ देर इज एनी रीजन फॉर दैट पर्पज। कोर्ट कंसिडर्स इट दैट नो ही शुड नॉट बी द नेक्स्ट फ्रेंड, ही शुड नॉट कंटिन्यू एज ए नेक्स्ट फ्रेंड, देन हिज केस कैन बी क्लब्ड, हिज केस कैन बी ब्रॉट इन टू दिस फिफ्थ रीजन। तो भाई लोगों, आपको मैंने 5 ग्राउंड बता दिए, ठीक है। और आपको कैसे होना चाहिए, टिप्स पे याद होना चाहिए, टिप्स पे 1, 2, 3, 4, 5, बिकॉज यहीं से क्वेश्चन आएगा, एक टेल बन जाएगी, टेल क्वेश्चन बनेगा आपके मेंस में। ऑन व्हाट ग्राउंड्स ए नेक्स्ट फ्रेंड कैन बी अपॉइंटेड, कैसे क्वेश्चन बनेगा देखिए। नाउ हाउ ए नेक्स्ट फ्रेंड कैन बी अपॉइंटेड, 1, व्हाट आर हिज पावर्स एंड ड्यूटीज, नंबर 2 एंड नंबर 3 हाउ ही कैन बी रिमूव्ड। ये तीनों आपको एक ही साथ में मिल जाए, एक ही क्वेश्चन के पार्ट बन के मिल जाएंगे। और तब आपको इन पांचों को 1, 2, 3, 4, 5 लिखना होगा इनको। और एक भी पॉइंट मिस करेंगे तो आपका नंबर कटेगा उसमें। केस लॉ की ऐसे उसमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत कुछ केस लॉ में डिफाइन करने के लिए यहाँ पर है नहीं कि इसमें क्या समझाएंगे उसको। वो तो बहुत केस लॉ डेवलप्ड वाली केस इसलिए नहीं है, लेकिन आपको पांचों ग्राउंड्स पता होना चाहिए। ऑन द फॉलोइंग ग्राउंड्स एज पर द रूल 9, ऑन द फॉलोइंग ग्राउंड्स ए नेक्स्ट फ्रेंड कैन बी रिमूव्ड, नंबर 1, 2, 3, 4, 5 मोतियों की तरह प्रयोग कराएंगे यहाँ पर आकर। अगर आपने एक भी पॉइंट छोड़ा तो समझिए आपके नंबर कटेंगे, मैथमेटिक्स की तरह नंबर मिलेंगे इसमें आप। कर लेंगे आप लोग, ये बढ़िया आगे। अब प्रीलिम्स से क्वेश्चन कैसे आएगा, प्रीलिम्स से क्वेश्चन भी इन्हीं ग्राउंड्स में से आएगा। और वो देखिए आप इस स्लाइड में देखिए, मैं आपको स्लाइड दिखाता हूँ, उस स्लाइड में आप देखना कि किस तरीके से क्वेश्चन आया हुआ है और आपको ग्राउंड्स किस तरह रटी होनी चाहिए। प्लीज गो टू द स्लाइड, दिस इज अंडर ऑर्डर 32 रूल 9 सीपीसी, ए नेक्स्ट फ्रेंड ऑफ ए माइनर कैन बी रिमूव्ड इफ ही सीजेस टू रिजाइड इन इंडिया ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द सूट। बात सही है, करेक्टेड। वेयर ही हैज हिज वेयर हिज हो गए, हिज इंटरेस्ट बिकम्स एडवर्स टू दैट ऑफ द माइनर, ठीक है। वेयर ही डज नॉट डू हिज ड्यूटी, तीनों मिल गए नहीं मिल गए। फॉर एनी ऑफ द अबव रीजन, फॉर एनी ऑफ द अबव रीजन, क्योंकि वहां पे क्या लिखा था, और लिखा था ना आपको, ये देखिए दोबारा देख लीजिए इसमें, ए दिस इज और, या तो ये हो नंबर 1 हो जाए, या फिर और नंबर 2 हो जाए, ठीक है, या फिर नंबर 3 हो जाए, एक इस तरीके से सब ये तो कर लेंगे आप लोग। ये तो दिस वाज द क्वेश्चन इन योर प्रीलिम्स, प्रीलिम्स का भी हो गया आपका। अब आगे बढ़ते हैं,